So hi everyone, welcome to my new video. So almost midnight, 12:13 और कुछ again a random experience which I want to share with you. अगर आपने मेरा जयपुर व्लॉग देखो तो सबसे पहली स्टार्टिंग मैंने किस चीज़ से करी थी आपको याद होगा. मैंने करी थी वाइपर वॉशर फ्लूइड के बारे में. और अगर आप काफ़ी ओल्ड वर्टर्स इन स्लाविया एंड टाइगोन एंड आपकी कौन सी गाड़ी है कुशाक के अगर ओनर रह चुके हो सो यू गाइज मस्ट नो. अगर आप वाइपर यूज़ करते हो तो वाइपर में देखो जडरिंग साउंड आती है. ठीक है, 100 में से 70 जनों को तो आती है. इग्नोर करते हैं 50, रिपोर्ट करते हैं 10 कि हाँ जी आ रही है. ठीक है ना, और जिसमें 5 ऑनलाइन पोस्ट होती है. तो विक्टिम्स में मैं भी था. ठीक है, उस लिस्ट के विक्टिम में मैं भी था. जडरिंग का मतलब क्या है कि आप जब अपना बारिश में या फिर इसके जो एग्जिस्टेंस वॉशर फ्लूइड आता है उसके अंदर गाड़ी के वाइपर चलाते हो पानी मार के तो इसमें जडर आती है, स्क्रीचिंग नॉइज आती है, कुछ आता है. और आपका एक्सपीरियंस ऐसा लगता है कि यार कौन सी मारुति 800 के जंग लगे वाइपर की गाड़ी में बैठ गए हो तुम, वाली चीज़ आती है. ठीक है ना, तो उसके रिगार्डिंग मैं आज बात करने वाला हूँ आपसे. तो मैंने जयपुर व्लॉग में जब मेंशन करा था वॉशर फ्लूइड के बारे में तो काफ़ी लोगों ने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया होगा. 17 रुपये का पैकेट था. आई टोल्ड यू गाइस की ऐसे ऐसे है उसकी क्वांटिटी और किस तरह यूज़ कर सकते हो. ठीक है ना. सो वॉशर फ्लूइड जो है ना वो है इंडियन बेस्ड ऑन इंडियन एनवायरनमेंट. और जो इसमें डल के आता है और जो डालते हैं वॉशर फ्लूइड में आपको फोटोज लगा दूंगा वो है यूरोपियन क्लाइमेट कंडीशन के हिसाब से बना रखा है. व्हाट इट मीन्स इज कि आपके जो डस्ट पार्टिकल इंडिया के हैं ना और जो धूल मिट्टी है वो यूरोपियन लेवल के जो प्रोडक्ट्स हैं और कॉस्मेटिक्स जो यूज़ करते हैं VW वाले वो उस लेवल पे आपके विंडशील्ड को एक लेयरिंग नहीं दे पाती, जिस वजह से आपको एक स्मूथ फिनिश मिल पाए जिससे आपका वाइपर जडर ना हो. ठीक है ना. अगर आपके वाइपर जडर होते हैं तो जो मैंने वॉशर फ्लूइड रिकमेंड करा है ना आपको एक बार यूज़ करके देखना. ठीक है ना. उसका स्प्रे फॉर एग्जांपल अभी मैं दिखाता हूँ. अभी विंडशील्ड गंदी मैंने करी नहीं इस वजह से साफ. अब इसका स्प्रे देखो, क्लीनिनेस देखो. आवाज़ है एक भी वाइपर में? नहीं ना. क्यों नहीं है? इसी वजह से क्योंकि ये वाला जो प्रोडक्ट है ना एक पता नहीं क्या है इनविजिबल लेयर क्रिएट करती है विंडशील्ड पे जो कि इसके सरफेस को बहुत स्मूथ कर देती है और बहुत अच्छे से क्लीन करती है डस्ट पार्टिकल्स को, सब चीज़ों को. और एक स्मूथ फिनिश के चक्कर में आपकी जो वाइपर की जडरिंग साउंड है, वाइपर की कोई भी क्रीकिंग साउंड है वो बिल्कुल नहीं आती है. ठीक है ना. सो इन एडिशन टू द क्लिप ये दिन का फुटेज है जिसके अंदर मैं वाइपर वॉशर फ्लूइड का थ्रो और क्लीनिंगनेस दिखाऊंगा आपको. ठीक है ना. आप देख सकते हो स्प्रे एंड वाइपर की साउंड, एक भी साउंड नहीं है. और वाइपर का थ्रो आप देख सकते हो वॉशर फ्लूइड का. ठीक है. सो मेरा क्या कहने का मतलब था कि जो जडरिंग होती है ना वाइपर की, आपने काफ़ी DIY वीडियोस देखे होंगे कि आप प्लायर से प्लास से इसे बेंड कर दो, ये कर दो, वाइपर बदल दो, ब्लेड लेस कर दो, ये चीज़ें कर दो, वो चीज़ें कर दो, उससे ठीक हो जाती है. भाई देखो मैंने सब कुछ ट्राई करके देख लिया था. ठीक है ना. अगर आपको यूरो स्पेक का या फिर कोई भी इस तरह का कंसंट्रेशन है जो इंडियन एनवायरनमेंट के बेसिस पर, देखो मैं कोई साइंटिफिक क्लेम नहीं कर रहा हूँ. 17 रुपये का पैकेट है, ट्राई करके देख लेना. अगर नहीं होता ना प्रॉब्लम सॉल्व तो फिर मुझे बताना. ठीक है ना आप लोग. बट इन दी एंड ऑफ द डे कोई भी यूरोपियन स्पेक का प्रोडक्ट जब भी मैंने यूज़ करा है तो वो क्या करता था, ग्लास के ऊपर ना बिल्कुल भी कोई लेयर नहीं छोड़ता था, स्मूथ लेयर, जिससे वाइपर उस पर आराम से वो हो पाए, वाइप हो पाए. ठीक है ना. विच आई फाउंड कि 17 रुपये वाले पैकेट में जो मारुति सुजुकी का प्रोडक्ट है वो इंडियन कंपनी ने इंडियन एनवायरनमेंट के हिसाब से डिज़ाइन करा है. उसके बेसिस पे जो बना है ना उसमें क्या होता है कि आपका वाइपर का जो ब्लेड है और शीशा है उसके बीच में एक पतली माइनर लेयर मेरे को जो लगता है वो डेवलप करती है, जिस वजह से आपकी जो रबड़ होती है वाइपर की वो इतना फ्रिक्शन नहीं लेती है जिस वजह से जडरिंग या फिर कोई भी क्रीकिंग साउंड आए. ठीक है ना. ये एक एडिशन डाल रहा हूँ मैं क्लिप के बीच में. दिन का फुटेज और दिन की बात इसलिए ही कर रहा हूँ मैं. ठीक है ना, जिससे आपको और क्लैरिटी मिले. तो 70 रुपये का रिस्क है, इतना बड़ा रिस्क नहीं है भाई. ठीक है ना, करके देख लेना. तो दिस इज जस्ट अ रिकमेंडेशन regarding the washer fluid.
विच आई एम यूजिंग। और ये रैंडम एक्सपीरियंसेस के बेसिस में बता रहा हूँ। मैं 7 साल से VW करता हूँ, सो आई नो कि हाउ इट गोज़। मैं वेंटो से यूज़ कर रहा हूँ वो वॉशर फ्लूइड, और वेंटो में भी ये दिक्कत आती थी। तब मैं बड़ा यूरो स्पेक की वॉशर फ्लूइड के पीछे भागता था, बट नो, दिस इज़ द रियल थिंग दैट यू हैव टू यूज़। ठीक है ना। सो आज की वीडियो में इतने रखते हैं। अगर आपको इस तरह के शॉर्ट क्लिप्स, शॉर्ट टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आते हैं, डू लेट मी नो इन द कमेंट डाउन बिलो। अगर आपने यूट्यूब कम्युनिटी सब्सक्राइब नहीं करी तो कर लो, फेसबुक ज्वाइन कर लो ग्रुप को, ठीक है ना, फॉर मोर अपडेट्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे एंड नाइट।